हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि आप सब जानते हैं कि हमने अपनी लास्ट वीडियो में ये पेशेंट मॉनिटर का आपको इसके बारे में जानकारी दी थी, इसका यूसेज बताया था कि ये क्या क्या काम करता है। बट हम इस वीडियो में अब आपको बताने जा रहे हैं कि हम इसमें अलार्म्स कैसे सेट कर सकते हैं, ऑक्सीजन लेवल का और बीपी जो ब्लड प्रेशर की मॉनिटरिंग हमने करी थी उसके। तो आइए जानते हैं कि हम आपको अलार्म सेट अगर करने हो अपनी मशीन्स में तो कैसे कर सकते हैं। ये हम पेशेंट मॉनिटर ऑन कर रहे हैं अभी। इसमें आप देखेंगे ये लास्ट में जो है नीचे सबसे ये 4 ऑप्शंस आ रहे हैं। वन इज सेटिंग्स, वन इज NIBP, वन इज SpO2 एंड वन इज ट्रेंड्स। तो सबसे पहले जो है हम सेटिंग्स में जाएंगे। इसमें आपको पूरी सेटिंग्स की जानकारी देता हूँ। तो सेटिंग्स में हम एंटर कर गए, ये हमने ओके दबाया, ये हमने एंटर किया सेटिंग्स में। तो सबसे पहला ऑप्शन आ रहा है सेटअप का। सेटअप पे जब आप क्लिक करते हैं तो ये इसमें पूछता है कि कोई नया पेशेंट एडमिट हुआ है, पेशेंट का टाइप अडल्ट है या फिर पेडियाट्रिक है। डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स करनी है आपको। LED की जो वो लाइटिंग्स हैं वो 2 पे भी सेट है। की का वॉल्यूम अगर आपको सेट करना है कि अगर आपको बटन दबाएं और उसमें वॉल्यूम आना चाहिए तो वो आ जाएगा। तो ये सब हम इसमें सेट कर सकते हैं, अपने हिसाब से आप सेट कर सकते हैं। इसके अलावा जो है आप बैक का वापस करिएगा, एग्जिट में जाएंगे आप। ये आप जो है इसके अंदर पूरी डेट्स वगैरह सेट कर सकते हैं। अगर आपको इसमें 2012 दिखा रहा है तो आप जो फिर डेट 2024 है वो आप सेट कर सकते हैं। तो ये पूरा ही आप सेट कर सकते हैं अपने हिसाब से जो है। अब इसके वापस जो है एग्जिट करते हैं। अब सेकंड है अलार्म्स। ये अलार्म आपका NIBP और SpO2 का अलार्म नहीं है। ये अलार्म जो है पेशेंट मॉनिटर के अलार्म्स के सेटिंग्स हैं कि आपको अलार्म ऑन रखना है या फिर ऑफ रखना है। आपका अलार्म का वॉल्यूम अगर बढ़ाना है या घटाना है वो आप सेट कर सकते हैं। हमने अभी कम ही रखा है क्योंकि लोगों को डिस्टर्बेंस होती है कि ज़्यादा वॉल्यूम होता है अलार्म में तो लोग उनकी नींद जो है वो डिस्टर्ब हो जाती है, तो इसलिए। और अगर फिंगर आउट का अलार्म रखना है, जैसे आप प्रोब लगाते हैं और उसमें आप फिंगर आउट हो जाता है तो उसका अलार्म बजे तो वो आप सेट कर सकते हैं। और अगर आपको अलार्म पॉज करना है तो वो 60 सेकंड्स के लिए पॉज हो जाता है। जो ये साइलेंस बटन है यहाँ से इसको दबाएंगे तो अलार्म का जो ये पॉज टाइम है वो स्टार्ट हो जाएगा 60 सेकंड्स तक। उसके बाद फिर से अलार्म बजना शुरू हो जाएगा। अब इसके बाद जो है आप एग्जिट पे जाइए। जो सेकंड विंडो है हमारी NIBP की, आप NIBP पे जाइए, इसको क्लिक कीजिए। इसमें जो है आपका NIBP के अलार्म्स वो आप सेट कीजिएगा। ये हमने NIBP के ऊपर वाला जनरल सेटिंग्स है वो हमने ओपन की है। ये NIBP की यूनिट्स हैं mmHg। इंटरवल आप उसको मैनुअली चलाना चाहते हैं BP को या फिर कॉन्टिन्यूस चलाना चाहते हैं। अगर आप मैनुअल चलाना चाहते हैं तो आपको हर बार जो ऑन करने से पहले BP जो मेज़र करने से पहले इस बटन को क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पे लिखा भी हुआ देखेंगे आप NIBP। अगर आपको कॉन्टिन्यूस करना है कि इंटरवल्स के दौरान उनकी कितने मिनट के बाद जो है ये बजना चाहिए तो आप ये सेटिंग कर सकते हैं। जैसे मैंने इसमें जो है अभी 180 मिनट मतलब कि हर 3 घंटे के बाद ये सेट करेगा। तो इसमें आप सेटिंग भी कर सकते हैं। ये ऑटोमेटिकली जो है NIBP को मेज़र करेगा इतने टाइम के बाद। बट मोस्टली जो है हम NIBP को मैनुअली ही सेट करते हैं। ये आपका हो गया मैनुअल, ठीक है। आपको कैलिब्रेट करना है, आप इसको कैलिब्रेट भी कर सकते हैं। और इसके बाद मैं आपको किस NIBP के अलार्म्स बताता हूँ। ये आपके NIBP के अलार्म से हम एंटर कर गए। ये सिस्टोलिक के अलार्म है सब पहले दो, दूसरा डायस्टोलिक के अलार्म से, तीसरा मीन आर्टीरियल प्रेशर जो है उसका अलार्म है। तो सिस्टोलिक का पहला हाई का अलार्म है। अगर सिस्टोलिक का 160 से अबव जाएगा तो ये अलार्म बजाएगा। आप इसको अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितना भी आपको सेट करना है या फिर डॉक्टर से पूछ के आप सेट करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। सेम वैसे ही नीचे वाला जो है वो सिस्टोलिक अलार्म का लो का प्रेशर है। अगर 100 से नीचे जाएगा ब्लड प्रेशर का सिस्टोलिक का तो ये अलार्म देगा। सेम ऐसे ही ये डायस्टोलिक का हाई का अलार्म है, ये डायस्टोलिक लो का अलार्म है। और सेम वैसे ही मीन आर्टीरियल प्रेशर ये जो MAP है, मैप, इसका अलार्म है। ये हाई का अलार्म है, ये लो का अलार्म है। जितना भी आपको सेट करना है आप इजीली सेट कर सकते हैं। सेट करने के लिए आपको कुछ नहीं, केवल इसको ओके क्लिक कीजिए। यहाँ पे ये जो है येलो में कन्वर्ट हो जाएगा। इस पर आप ऊपर माइनस करेंगे तो ये सेट हो जाएगा। और सेम इसी के दौरान अगर आपको NIBP टेबल देखना है इसमें कि आपने कब कब जो है BP नोट किया है, मतलब कि हिस्ट्री है ये बेसिकली जो पेशेंट का आप नोट करते हैं, तो वो आप यहाँ पे अब चेक कर सकते हैं कि हमने इसमें अभी तक कितने कर चुके हैं। 81 तक हम इसमें कर चुके हैं BP।
और हर का ये डाटा का रिकॉर्ड है। तो आप ये चेक कर सकते हैं इजीली कि आपने पिछला बीपी जब किया था तब क्या था, अभी जब किया है तो कितना है। तो आप ये रिकॉर्ड करके अपने रजिस्टर में भी लिख सकते हैं और डॉक्टर को भी बता सकते हैं। अब इसके बाद जो है हम SpO2 का अलार्म देखते हैं। ये आ गया थर्ड वन, SpO2 में सेम जनरल सेटिंग्स आएंगी। SpO2 की ऑक्सीजन अगर आपको पल्स रेट का साउंड करना है कि ये जो पल्स दिखाता है ये वाला PR BPM, अगर आपको इसका टून की आवाज़ चाहिए जैसे कि यहाँ पे, तो ये आप सेट कर सकते हैं। हमने ऑफ कर रखा है, ये डिस्टर्बेंस पैदा करता है इस वजह से। और अदरवाइज़ जो है आप पल्स रेट की यूनिट्स भी सेट कर सकते हैं इसके अंदर। और इसके बाद जो है आप SpO2 के अलार्म्स पे सेट करते हैं। SpO2 का अलार्म बेसिकली हाई और लो, और पल्स रेट का अलार्म हाई और लो, ये दो हम सेट कर सकते हैं। अगर आपको SpO2 का अलार्म 100 से तो ऊपर जाएगा नहीं, अगर आपको 98 99 कर रखा है उसके ऊपर जाता है तो ये साउंड करेगा। और अगर लो में आपको लगता है कि 90 करना है या 85 करना है वो आप सेट कर सकते हैं। सेम जो मैंने बताया है उसी हिसाब से आपको सेट करना है। और सेम पल्स रेट का भी हाई और लो का अलार्म आप इजीली सेट कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें एक और फीचर है ट्रेंड्स का। ट्रेंड्स में आप जाएंगे, आपको SpO2 का ट्रेंड देखना है तो वो आप इजीली देख सकते हैं। NIBP का आपको ट्रेंड देखना है तो वो आप देख सकते हैं। ये आपका SpO2 का ट्रेंड है, लेफ़्ट टू राइट जाएगा ये। और इसके बाद जो है NIBP का ट्रेंड देखना है तो वो ये जाएगा, ये कितना कितना बनेगा उसके हिसाब से जो है आप अपना इसको डाटा जो है रिकॉर्ड करके आप दिखा सकते हैं। और इसके अलावा इसमें और कोई अदर थर्ड वन SpO2 में सेम जनरल सेटिंग्स आएंगी। SpO2 की ऑक्सीजन अगर आपको पल्स रेट का साउंड करना है कि ये जो पल्स दिखाता है ये वाला PR BPM, अगर आपको इसका टून की आवाज़ चाहिए जैसे कि यहाँ पे, तो ये आप सेट कर सकते हैं। हमने ऑफ कर रखा है, ये डिस्टर्बेंस पैदा करता है इस वजह से। और अदरवाइज़ जो है आप पल्स रेट की यूनिट्स भी सेट कर सकते हैं इसके अंदर। और इसके बाद जो है आप SpO2 के अलार्म्स पे सेट करते हैं। SpO2 का अलार्म बेसिकली हाई और लो, और पल्स रेट का अलार्म हाई और लो, ये दो हम सेट कर सकते हैं। अगर आपको SpO2 का अलार्म 100 से तो ऊपर जाएगा नहीं, अगर आपको 98 99 कर रखा है उसके ऊपर जाता है तो ये साउंड करेगा। और अगर लो में आपको लगता है कि 90 करना है या 85 करना है वो आप सेट कर सकते हैं। सेम जो मैंने बताया है उसी हिसाब से आपको सेट करना है। और सेम पल्स रेट का भी हाई और लो का अलार्म आप इजीली सेट कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें एक और फीचर है ट्रेंड्स का। ट्रेंड्स में आप जाएंगे, आपको SpO2 का ट्रेंड देखना है तो वो आप इजीली देख सकते हैं। NIBP का आपको ट्रेंड देखना है तो वो आप देख सकते हैं। ये आपका SpO2 का ट्रेंड है, लेफ़्ट टू राइट जाएगा ये। और इसके बाद जो है NIBP का ट्रेंड देखना है तो वो ये जाएगा, ये कितना कितना बनेगा उसके हिसाब से जो है आप अपना इसको डाटा जो है रिकॉर्ड करके आप दिखा सकते हैं। और इसके अलावा इसमें और कोई अदर जनरल सेटिंग्स नहीं है, बस इसमें अगर आपको NIBP करना है, ये जो 5 बटन्स हैं आपको उसके बारे में अगर करना है तो NIBP अगर मेज़र करना है तो ये वाला बटन रहेगा। फ्रीज़ का ऑप्शन ये रहता है कि जो भी हमारी स्क्रीन पे जो हमने नोट किया है, जो अभी सिस्टोलिक डायस्टोलिक रिकॉर्ड करने के बाद हमने उसको फ्रीज़ कर दिया, तो ये सेटिंग्स चेंज नहीं होंगी, वो उसी समय की रहेंगी। अगर आपको किसी को दिखाना है तो आप इजीली दिखा सकते हैं उसको। और अगर आप जो है यही सेटिंग्स में जाके कहीं भी चले गए हैं और आपको मेन मेन्यू में वापस आना है तो आप इस मेन पर क्लिक करेंगे तो आप जो है होम वाले ऑप्शन पे आ जाएंगे। तो यही इसकी कोई सेटिंग्स और अलार्म्स है जो मैंने आपको शेयर किए। इसके अलावा अगर आपको फिर भी डिफ़िकल्टी आती है कोई इसमें अलार्म सेट करने में या फिर कोई जनरल सेटिंग्स में, तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में किसी और इक्विपमेंट की जानकारी के लिए। धन्यवाद।